अगर आप अपने बच्चों को कफ सिरप दे रहे हैं तो तुरंत रुक जाइए। हाल ही में कोल्ड्रिफ कफ सिरप की वजह से 20 बच्चों की मौत हो गई, सभी 5 साल से कम उम्र के। इस सिरप में डाइएथिलीन ग्लाइकॉल 48.6% था, जो किडनी फेल करता है। यह टॉक्सिक केमिकल बच्चों के लिए खतरनाक है। इस सिरप का लाइसेंस रद्द कर दिया गया है और पंजाब में बैन है। सरकार की सलाह, 2 साल से कम उम्र के बच्चों को कफ सिरप न दें, खांसी अपने आप ठीक हो जाती है। 2 साल से बड़े बच्चों को सिर्फ डॉक्टर की सलाह पर सीमित मात्रा में सिरप दें। एक साथ कई दवाओं से बचें, अपने बच्चों को सुरक्षित रखें।